दोनों तरफ जीवंत जंगली फूल, पृष्ठभूमि में लुढ़कती पहाड़ियां और कुछ शराबी सफेद बादलों के साथ एक साफ नीला आसमान। अलीला थॉम्पसन अपने सिर पर ताजा दूध की एक बाल्टी को संतुलित करते हुए मिट्टी के रास्ते पर चलती है। वह हवा में धीरे धीरे झूमते हुए जीवंत जंगली फूलों से घिरी हुई है। अलीला थॉम्पसन का नजदीक से दृश्य उसका चेहरा दिखा रहा है, क्योंकि वह एक स्वप्निल भाव के साथ आगे देख रही है। ताजा दूध की बाल्टी उसके सिर पर संतुलित है। पथ को नीचे देखते हुए प्रथम व्यक्ति पीओवी। गंदगी का रास्ता आगे की ओर फैला हुआ है, जिसके दोनों तरफ हरी घास और जंगली फूल है। अलीला थॉम्पसन का चेहरा, उसकी नीली आंखें चमक रही हैं, क्योंकि वह धीरे से मुस्कुरा रही है, अपने दिवा स्वप्नों में खोई हुई है। अलीला थॉम्पसन के दिवा स्वप्न का एक दृश्य, अंडों से भरा एक लकड़ी का टोकरा एक देहाती मेज पर रखा हुआ है और पास की खिड़की से सूरज की रोशनी आ रही है। अलीला थॉम्पसन के दिवा स्वप्न का एक दृश्य, धूप से जगमगाते खलिहान में जमीन पर चोंच मारते हुए पीले रंग के फूलों से भरे चूजों का एक समूह। अलीला थॉम्पसन के दिवा स्वप्न का एक दृश्य, एक सुंदर घास के मैदान में एक गाय, दूर से पहाड़ दिखाई दे रहे हैं। अलीला थॉम्पसन के दिवा स्वप्न का एक दृश्य, एक बड़ा सुंदर घर जिसमें एक सुंदर बगीचा और एक बाड़ है जो सुनहरी धूप में नहा रहा है। अलीला थॉम्पसन अपने सिर पर अभी भी ताजा दूध की बाल्टी को संतुलित रखते हुए रास्ते पर नृत्य करना शुरू कर देती है। ताजा दूध की बाल्टी अलीला थॉम्पसन के सिर पर अनिश्चित रूप से हिलती है जबकि वह घुमाती है। ताजा दूध की बाल्टी पलट जाती है, जिससे दूध गंदगी वाले रास्ते पर गिर जाता है, जिससे जंगली फूलों से घिरा एक छोटा सा पोखर बन जाता है। अलीला थॉम्पसन बीच में ही रुक जाती है। उसके चेहरे पर आश्चर्य और निराशा का भाव आ जाता है, क्योंकि वह गिरे हुए दूध को देखती है। मिट्टी के रास्ते पर गिरा हुआ दूध जमीन में समा रहा है और सूरज की रोशनी में चमक रहा है। अलीला थॉम्पसन रास्ते पर स्थिर खड़ी है। अब बाल्टी जमीन पर खाली है, जबकि उसके आसपास का ग्रामीण परिवेश शांत और अछूता है।